نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. آج اس آیت کریمہ کے صرف پہلے جز ایاک نعبد کے بارے میں عرض کروں گا, اور اس سے پہلے میں یہ بتلاتا چلوں کہ اس آیت کا ما قبل آیتوں سے کیا تعلق ہے اور کیا ربط ہے. اس آیت سے پہلے جن آیات کا ذکر ہوا ہے آپ نے ان کے بارے میں سماعت فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی کے اسماء اور اس کی صفات کا ذکر ہوا, اور اللہ تبارک و تعالی نے اپنے انعام و اکرام اور اپنی مہربانیوں کا اور اپنی نوازشوں کا ذکر کیا ہے کہ اللہ کے بندے اس کے انعام اور اس کے اکرام اور اس کی مہربانیوں کو دیکھ کر اس کی عبادت کی طرف متوجہ ہو جائیں اور اس کی عبادت ذوق اور شوق سے کریں. اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی قہاری اپنی جباری کا بھی ذکر فرمایا, تو اس میں بھی اس طرف اشارہ ہوا کہ وہ لوگ اللہ کے وہ بندے کہ جو خوف کرتے ہیں تو وہ خوف کر کر وہ ڈر کر اللہ کی عبادت کریں, کیونکہ یا تو محسن کے احسان کو دیکھ کر اس کی اطاعت و فرما برداری کی طرف متوجہ ہوا جاتا ہے, یا پھر جو ہے کسی کے ڈر اور خوف سے اس کی بات کو ماننے کے لیے تیار ہوتا ہے. تو اس لیے اس آیت سے پہلے یہ تمام باتیں ذکر ہوئیں, تو اب اس کے بعد جو ہے فرمایا کہ ایاک نعبد کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. کیا نفیس تعلق ہے اور کیا جو ہے وہ ان آیات اس آیت کا ما قبل آیتوں سے کیسا بہترین اور کیسا اچھوتا جو ہے یعنی ربط اور تعلق جو ہے وہ ظاہر ہو رہا ہے کہ گویا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی صفات اور اپنے کمالات اور اپنی شان الوہیت کا ذکر فرما کر اپنے بندوں کو اس طرف متوجہ ہوا کہ وہ خالق و مالک کہ جس نے جو ہے وہ تمہیں پیدا کیا, جس نے تمہیں پالا, جس نے تم پر رحم کیا, جس نے تم پر مہربانی فرمائی, تو جس کی یہ شان ہو تو وہی مستحق عبادت ہے. لہذا اب یہ کہو کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیری ہی پوجا کرتے ہیں. تو پانچ اسماء کا, اللہ تبارک و تعالی کے پانچ ناموں کا ذکر ہوا, اللہ رب, رحمان, رحیم اور مالک. تو انہیں گویا کہ اشارہ ہو گیا کہ جس کی یہ صفات ہوں اور جس کی یہ شان ہوں تو وہی مستحق عبادت ہے اور اسی کی عبادت کرنا چاہیے. لہذا ایاک نعبد ہم کہتے ہیں کہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں. اور پھر انسان اگر اپنی حالت پر غور کرے اور اپنے بارے میں جو ہے وہ سوچے تو اس کو یہ معلوم ہوگا کہ اس کے تین حال ہیں, انسان کی تین حالتیں ہیں اور ان تینوں حالتوں سے اس کو سابقہ پڑا ہے کہ ایک زمانہ وہ تھا کہ انسان کچھ بھی نہیں تھا, اس کا وجود نہیں تھا, اللہ تبارک و تعالی نے اس کو وجود عطا فرمایا,
उसको मौजूद किया और फिर वो खुद खाने पीने के काबिल नहीं था, वो अपना खुद रिस्क जो है मुहैया नहीं कर सकता था, हासिल नहीं कर सकता था, एक वक्त वो भी इंसान पर गुजरा है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उसको खाने पीने के लिए दिया और फिर एक वक्त वो आएगा कि जब अल्लाह तबारक व तआला के वो बिल्कुल कब्जे में, अभी भी अल्लाह तबारक व तआला के कब्जे में इंसान है, लेकिन एक खास वक्त जो इसके लिए मुकर्रर है कि जहां उसको अपने अमल का और अपने फेल का अजर और सवाब, जजा और सजा मिलेगी, जिसे हम क्यामत कहते हैं, तो वो दिन भी मुकर्रर है, वो दिन भी आने वाला है, जिसका बयान अल्लाह तबारक व तआला ने मालिक यौम अद्दीन में फरमाया कि वो मालिक है रोजे जजा का, क्यामत के दिन का। तो गर्ज ये कि ये तीनों हालतें इंसान पर जो है वो आती हैं, तो ये तीनों हालतें ये बतला रही हैं कि इंसान हर वक्त अल्लाह तबारक व तआला के करम और उसके फजल और उसकी मेहरबानियों का मोहताज है। तो जब वो हर वक्त उस ज़ात करीम का मोहताज है तो फिर वो उसी की इबादत करे। लिहाजा इसलिए यहाँ ये सिखलाया जा रहा है अल्लाह की तरफ से कि अब मेरे बंदो ये कहो इया का नाम कि हम तेरी ही इबादत करते हैं। तो ये गोया कि इस आयत का कि जुज का माँ कबल से ताल्लुक और ये रब्त हुआ। इया का नाबुदू में एक और भी जो है यानी शान है कि इससे पहले जो आयात है अल्लाह तबारक व ताला का जिक्र हो रहा था, अल्लाह के नामों का जिक्र हो रहा था, अब इया का नाबुदू में अल्लाह तबारक व ताला के जिक्र के साथ जो है उसके बंदे का भी जिक्र हो रहा है। इससे पहले जो है सिर्फ अल्लाह की सिफात का जिक्र हो रहा था, अब इया का नाबुदू में अल्लाह के बंदों की सिफत का भी जो है वो जिक्र हो रहा है। लेकिन किस शान से हो रहा है कि पहले इया का जिसके माने हैं तेरी ही और उसके बाद नाबुदू आया है, तो माना यह हुआ कि तेरी ही हम इबादत करते हैं। तो अब सब जानते हैं और हमारा ये ईमान और हमारा ये अकीदा है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात हमेशा से है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात कदीम है, अजली है, तो वो हमेशा से है और हम हमेशा से नहीं, हमारा वजूद बाद में हुआ है। तो जो हमेशा से है तो उसका तकाजा भी यही है कि उसका जिक्र पहले किया जाए। इया का इसलिए पहले आया कि अल्लाह तबारक व तआला कदीम है, लिहाजा उसका जिक्र भी जो है पहले हो जाए। और हम चूंकि बाद में दुनिया में आए हैं, हमें अल्लाह तबारक व तआला ने वजूद अता फरमाया है, हम हादिस हैं, बाद में पैदा होने वाले हैं, इसलिए हमारा जिक्र जो है बाद में हुआ। ना बुदो हम तेरी इबादत करते, तेरी ही हम इबादत करते। और इसी जुज में, इस आयत के इस हिस्से में इस बात की तरफ भी इशारा हो गया कि बंदा जब अपना और रब का जिक्र करने लगे तो पहले रब का जिक्र करे और फिर बाद में अपना जिक्र करे। तो इसलिए फरमाया इया का नाम बुदो, तो इस जुमले में इस बात की भी तालीम दे दी गई बंदों को कि पहले अल्लाह का जिक्र करे फिर अपना जो है वो जिक्र करना चाहे तो अपना जिक्र करे। और इसमें बंदों को यह तालीम भी मरहमत फरमाई गई कि इबादत जो है वो अल्लाह की रजा के लिए की जाए तो वो अल्लाह की इबादत होगी और नाम और नमूद के लिए नहीं। अगर नाम और नमूद के लिए इबादत की जाएगी तो फिर वो इबादत अल्लाह के लिए नहीं होगी बल्कि जिसको दिखलाने के लिए इबादत की जा रही है वो उसकी इबादत होगी, वो उसी का आबिद होगा, अल्लाह का आबिद नहीं होगा। इसलिए पहले इज्जा का जिक्र हुआ, उसके बाद ना बुदू हम तेरी ही इबादत करते हैं, यानी हम तेरी ही रजा के लिए और तेरी खुशनुदी और तेरी मर्जी की चाहने के लिए और तेरी मशीयत और तेरी खुशनुदी हासिल करने के लिए हम तेरी ही इबादत करते हैं। एक बुजुर्ग जब नमाज पढ़ने के लिए खड़े होते तो बहुत रोते थे। उनसे पूछा गया कि हजरत ये मामला क्या है, आप जब नमाज पढ़ने के लिए खड़े होते हैं तो बहुत रोते हैं। तो उन्होंने जवाब दिया कि मुझे कुछ खबर नहीं कि मैं नमाज पढ़ने में सच्चा हूं या झूठा हूं, इसलिए कि अगर
मेरे नमाज पढ़ने में अगर कहीं रियाकारी का दखल हो गया तो अल्लाह तबारक व तआला ये फरमाएगा कि ए बंदे तू झूठा है, तू और झूठ भी कहाँ बोल रहा है कि खड़े होकर हाथ बांधकर मेरे सामने तो जबान से ये कह रहा है कि इय्याका नाबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं, लेकिन दिल में ख्याल और है, तो इसलिए मैं रोता हूँ। तो दुआ करें अल्लाह तबारक व तआला हमें इय्याका नाबुदु कहने में कि हम तेरी ही इबादत करते हैं अल्लाह तबारक व तआला हमें सच्चा साबित कर दे, और हमें नाम व नमूद और रियाकारी और फख्र और घमंड और तकब्बुर और दिखलावे और ढोंग से महफूज रखे। इस बीमारी से हमें अल्लाह तबारक व तआला हिफाजत हमारी फरमाए, तो इसलिए फरमाए इय्याका नाबुदु। और आप देखें कि इससे पहले जो आयात थी उनमें तो सिर्फ यानी अल्लाह के नाम के साथ अल्लाह की सिफात के सेवों के साथ जिक्र हो रहा था कि वो रहमान है, वो रब है, वो पालने वाला है, वो मेहरबानी फरमाने वाला है, वो कयामत के दिन का मालिक है। अब इय्याका नाबुदु में आप देखें कि इसमें कलाम का एक जो तर्क था और एक कैफियत जो थी वो तब्दील हो गई। अब यहाँ पर हम तेरी ही इबादत करते हैं, खिताब के सिरे आ रहे हैं। तो गोया कि जब नमाजी नमाज पढ़ने लगता है तो उस वक्त गोया कि वो बारगाह खुदावंदी से गायब था, और जब वो अल्लाह तबारक व तआला की हम्द व सना करता है, सूरह फातिहा शुरू करता है, तो अल्लाह की सिफतों का जिक्र करते हुए जब इय्याका नाबुदु पर पहुंचता है तो गोया कि वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में हाजिर हो जाता है। और गोया कि इसका मतलब ये हुआ कि अब तक तो जो है वो बारगाह खुदावंदी से गायब था, और अब जो है वो अल्लाह की बारगाह में मौजूद हो गया है, हाजिर हो गया है, गोया कि वो अल्लाह तबारक व तआला को देख रहा है और अल्लाह तबारक व तआला हकीकतन उसको देख रहा है। इसलिए कहता है कि इय्याका नाबुदु कि हम तेरी ही इबादत करते हैं। और इस शान का मजमून इसमें बयान हो रहा है और इसमें बंदों को कैसी तालीम अता हो रही है कि जब अल्लाह तबारक व तआला की सिफात का जिक्र करे तो गायब के सेवों से जिक्र करे, और जब उसकी बारगाह में अर्ज व नियाज करे, दरख्वास्त करे, तो फिर खिताब के सिरे से करे इय्याका नाबुदु कि हम तेरी ही इबादत करते हैं। गोया कि अब यहां से बंदा अपने रब की बारगाह में एक सिलसिला जो है वो जोड़ता है, और अर्ज व नियाज और अर्ज व मारूज जो है वो जनाब पेश कर रहा है। और यहां ये भी बतला दिया गया कि खबरदार, नमाज में और किसी को अगर ये खिताब किया जाएगा इस तरह से कि जिस तरह से यहां अल्लाह को हो रहा है इय्याका तेरी, अगर अल्लाह और उसके रसूल के सिवा किसी और को मुखातब किया जाएगा तो वो नमाज नमाज नहीं रहेगी, वो नमाज बातिल हो जाएगी, वो नमाज फासिद हो जाएगी। अल्लाह और उसके रसूल के सिवा नमाज में किसी को खिताब नहीं किया जा सकता है। अब नमाज में हम पढ़ रहे हैं इय्याका नाबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं, ये अल्लाह से खिताब हो रहा है, और जब हम अत्तहियात पढ़ते हैं तो क्या पढ़ते हैं, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, सलाम हो आप पर ए नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। और इसी तरह से यहां ये भी बतलाया जा रहा है कि जिस तरह से अल्लाह को राजी करने की नीयत होनी चाहिए नमाज में, इसी तरह से अल्लाह के रसूल को भी राजी करने की नीयत होनी चाहिए। इसलिए फरमाया जा रहा है इय्याका नाबुदु। नाबुदु के बारे में मुख्तसर तौर पर अर्ज करूं कि इसके माने हैं, यानी ये बना है लुगत में, तो इसके माना जो है वो यानी आजजी के इजहार करने के माने आते हैं, और ये बना है अबदुन से, तो अरबी में रास्ते को कहा जाता है तरीकुन मुअब्बदुन, यानी वो रास्ता जो पांव तले रौंदा जाता है। और इस तरह शरीयत में ये बना है या तो इबादतुन से या अबूदतुन से, अबूदतुन से, तो इबादत के माने हैं आबिद बनना, और अबूदतुन के माने हैं बंदा बनना। तो माना जब इबादतुन से ये हम इसको लें तो माना ये हो गया कि हम तेरी ही आबिद हैं,
बनते हैं, यानी तेरी ही हम इबादत करते हैं। और अबूदकुम से इसको हम ले तो माना ये बनेंगे हम तेरे ही बंदे बनते हैं। और अब तुम के माना कुरान करीब में चार जगह पर ये चार माना में इस्तेमाल हुआ है। एक माना तो यानी ममलूक के माना में इस्तेमाल हुआ है इबादुन मिन इबादिकुम, और एक माना अब्दुन के आए हैं यानी अल्लाह की जात में फना होने के, जैसे सूरह बनी इसराइल में वाकई मेराज में सुभानल्लज़ी असरा बिअब्दिही। और एक माना जो है यानी इसके आए हैं यानी अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र गुजार बनने, अफला अकूनु अब्दन शकूरा बाद मेरे बाद ये शकूर कि अल्लाह की इबादत करने वाले बंदे वो हैं जो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। बहरहाल तो ये माना में कुरान करीम में इस्तेमाल हुआ है। तो अब इबादत किसे कहते हैं ये भी समझ लेना चाहिए। ये अगर आप माना समझ लेंगे और ये मफहूम समझ लेंगे तो फिर बहुत से जो है वो मसाइल हल हो जाएंगे। खूब याद रखें कि इबादत के माने हैं अल्लाह ताला को खालिक मानकर उसकी इबादत करना, और जब तक ये नीयत ना हो उस वक्त तक इबादत नहीं हो सकती। यानी इबादत उस वक्त बनेगी खालिक को खालिक मानकर या खालिक का हिस्सादार मानकर इबादत करना इस नियत के साथ, तब वो इबादत बनेगी। और अगर ये नियत ना हो तो फिर वो इबादत नहीं बनेगी। अब आप इसी जवाब ने ये समझ लिया तो आप देखिए कि हिंदू वो बुतों के सामने झुकता है और मुसलमान खाने काबा के सामने झुकता है। लेकिन हिंदू को हम क्या कहते हैं? मुशरिक। बुत जो है वो भी पत्थर का ही है और खाने काबा जो है वो भी पत्थर का बना हुआ है। तो क्या वजह है कि हिंदू को हम मुशरिक कहते हैं और हम खाने काबा के सामने झुकते हैं इबादत करते हैं तो हम मुवाहिद कहलाते हैं, हम मुसलमान कहलाते हैं? वजह यही है कि हिंदू अपने बुत के सामने जो झुकता है वो उसको खालिक और खालिक का हिस्सेदार मानकर तो वो इस नियत से झुकता है, इसलिए वो मुशरिक हो जाता है। और हम खाने काबा के सामने झुकते हैं तो हम उसको ये नहीं मानते, ये नहीं समझते, बल्कि हम जिहद तसव्वुर करते हैं कि इस तरफ हमें रुख करना है इस खास इबादत के अंदर। और फिर आप देखें दूसरी चीज ये भी है कि हिंदू अपने देवताओं को मानते हैं, रामचंद्र को मानते हैं, और मुसलमान अल्लाह के नबियों को मानता है। हम अल्लाह के नबियों को मानते हैं कि नहीं? लेकिन हिंदू मुशरिक कहलाता है और हम मुसलमान कहलाते हैं। क्यों? कि हिंदू बुतों को रामचंद्रों को वो अपना खालिक और खालिक का हिस्सेदार मानते हैं, और जबकि हम नबियों वलियों को अल्लाह का खास बंदा मानते हैं। हम उसको उनको उलूहियत में शरीक नहीं करते, हम उनको इलाह होने में उनको शरीक नहीं करते, हम उनको अल्लाह का बंदा मानते हैं। इसलिए जो है हम मुवाहिद कहलाते हैं, मुसलमान कहलाते हैं कि हम उन अल्लाह के नबियों को और अल्लाह के वलियों को उलूहियत में शरीक नहीं करते, उनको माबूद नहीं मानते, अल्लाह का बंदा मानते हैं। तो लिहाजा इसलिए हम मुवाहिद कहलाते हैं। इय्याका नअबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं। इबादत की भी बहुत सी किस्में हैं, नमाज है, रोजा है, जकात है, हज है, बल्कि हर वो जायज काम के जो शरीयत के दायरे में रहते हुए अल्लाह रब्बुल इज्जत की रजा हासिल करने के लिए किए जाए वो सब इबादत है। अपने घर से अगर कोई अपने बच्चों की रोजी हासिल करने के लिए निकलता है तो शरीयत के दायरे में रहते हुए वो माश और अपनी रोजी हासिल करता है अपने लिए, अपने घर वालों के लिए, अपने बच्चों के लिए, तो ये भी इबादत है और इसमें भी इसको सवाब मिलता है। इसी तरह बंदे की भी बहुत सी किस्में हैं, सिफतें हैं, बंदे की भी बहुत सी सिफतें हैं। बंदा कौन होता है? हकीकतन बंदा वो होता है कि जो अल्लाह रब्बुल इज्जत की रजा में राजी रहे।
اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ابتلاء اور آزمائش ہو، مصائب و بلائیں آئیں، اس پر وہ صابر رہے، اپنے عقیدے اور اپنے نظریوں کو درست رکھے، تو یہ ساری صفتیں جو ہیں یعنی بندے کی ہیں۔ تو اس سیرے میں نابودو میں یہ ساری باتیں آ گئی کہ ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اللہ کے عابد بنتے ہیں، ہم اللہ کے بندے بنتے ہیں۔ تو یہ سب مفہوم اور یہ سب معنی جو ہے یہاں پر اس طرح سے درست ہوتے چلے جائیں گے۔ اب دیکھیے ایک اور چیز میں عرض کر دوں مختصراً، اِیّاک نعبد، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، ہم یعنی اکیلے نماز پڑھتے ہوتے ہیں اور کہہ کیا رہے ہیں کہ اِیّاک نعبد جماعت سیرے کے ساتھ، یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ یعنی ہم گویا کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں یہ عرض کرتے ہوتے ہیں کہ یا اللہ ہم اس عبادت میں عبادت کے کرنے میں اکیلا نہیں ہوں بلکہ تیرے بندوں کے ساتھ ہوں، تیرے نبیوں اور ولیوں کے ساتھ ہوں، کیونکہ یہ عبادت انہوں نے بھی کی ہے، اگر کسی وجہ سے میری عبادت قابل قبول نہ ہو تو اپنے ان بندوں کے صدقے وسیلے سے میری عبادت جو وہ قبول فرما لے۔ اس لیے کہتے ہیں کہ اِیّاک نعبد، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ اور فقہ کا ایک مطلب بھی ہے کہ کوئی شخص اگر اچھا اور برا مال دونوں کو مکس کر کر فروخت کرتا ہے اور خریدار میں معلوم ہو جاتا ہے کہ اس میں جو ہے اچھا برا مال ہے، تو وہ خریدنے کے بعد اگر یہ چاہے کہ اچھا مال لے لے اور برا مال چھوڑ دے تو یہ اس کو اجازت نہیں ہے، بلکہ کیا کرے گا، لے گا تو سارا کا سارا مال لے گا، اور اگر واپس کرے گا تو سارا کا سارا مال واپس کرے گا۔ یہ نہیں کر سکتا کہ اچھا اچھا لے لے اور برا برا جو ہے وہ واپس کر دے۔ تو یہاں پر بھی گویا کہ اور اللہ کی بارگاہ میں ایسا تو ہوتا نہیں ہے کہ ساروں کی عبادت جو ہے واپس کر دی جاتی ہے، ایسے بھی اللہ کے محبوب اور مقبول بندے ہیں کہ جن کی عبادت مقبول ہو جاتی ہے، تو گویا کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں یہ عرض کر رہے ہوتے ہیں کہ یا اللہ اگرچہ میں جو ہے وہ بظاہر اکیلا ہوں لیکن میں جو ہے تیرے نیک بندوں کے ساتھ ہوں، جس طرح تو ان کی عبادت کو قبول فرماتا رہا ہے، ان کے وسیلے ان کے صدقے میں میری بھی عبادت کو قبول فرما لے۔ تو اس لیے جو ہے یہ فرمایا گیا کہ اِیّاک نعبد، کہ میرے بندو یوں کہو کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ ابھی اس کے بارے میں پوری بات میں عرض نہیں کر سکا ہوں، آج یہیں پر اکتفا کرتا ہوں، انشاءاللہ کل پھر اِیّاک نعبد کے بارے میں پھر عرض کروں گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔